राशन कैसे करेगा? हाँ हाँ ठीक है, करा दूंगा। हम काफी दिन से भटक रहे थे, बहुत परेशान थे। आज सोनू सर की वजह से हम भी अपने गाँव जा पा रहे हैं। थैंक यू सोनू सर। फिल्टर भी कर रहे हैं। हाँ फिर भी कर देंगे। थैंक यू दादा, थैंक यू सो मच। थैंक यू भाई।